तो पार्सल वाले भैया हमारे साथ ऐसा करेंगे हमें तो बिल्कुल पता नहीं था। तो हुआ ये कि आज हमारा पार्सल आने वाला, इसलिए पैसा लेके मैं आ जाती हूँ बाहर। बाहर तो कोई है ही नहीं, फिर दुकान से ले लेते हैं ये पकौड़े। छत में बैठ के खा ही रही थी कि फिर से तभी पार्सल वाला भैया का कॉल आ जाता है और बाहर आने के बाद फिर से पता चलता है कि है ही। और वेट करते करते मेरे भाई लोग साइकिल चला रहा था उसे देखने लगे और मेरा भाई तो राइडर ही बनता है और फिर बकरियों के साथ खेलने लगा। और फिर से हम आ जाते हैं दुकान और दुकान से ले लेते हैं मैगी और सिंपल सा ही मैगी बना के खा लेते हैं। और इतना रात भी हो गया पर अभी से पार्सल वाला आया भी नहीं है।